सभी को जय श्री राम। ये आई है एक्टिवा 6G। अब इसका कंडीशन देखो आप, यहाँ से बैंड यहाँ से टूटा, ये पूरा बैंड है, स्क्रैच लगा है, ये सब देखो सामने हर चीज़ टूटा हुआ है, मीटर ग्लास, ये देखो पूरा वाइज़र सब टूट गया है, ये भी नोज़ सब तार में बंद कर आया है। और ये आ गया मॉन्स्टर मशीन के पास, मॉन्स्टर मशीन में आ गया, मतलब एक नंबर बना के दूंगा। अभी बनने के बाद अब इसका लुक चेक करवाता हूँ। तो ये बन गई है गाड़ी। अब देखो कितना प्यारा बन गया, पूरा जेट ब्लैक शोरूम कंडीशन में हम बना दिए। इसका पूरा करना कंडीशन देखे थे किस हालत में आई थी, सारा टूटा हुआ, हर एक चीज़ बनाए हैं हम इसमें। जितना वाइज़र पचका उचका था ये सारा हम सीधा करवाए हैं, पूरा वाइज़र नया लगवाए हैं। ये वाइज़र फ्रंट का नया लगा है, हेडलाइट इंडिकेटर नया लगा है, ये भी वाइज़र नया लगा है। ये पूरा पचका था उसको पूरा सीधा करवाए हैं, ये सब चीज़ करवा के पूरा पेंट करवाए हैं, जेट ब्लैक पेंट करवा दिए, वो भी 100% ओरिजिनल पेंट का। पीछे साइड से आप देखेंगे ये सब भी टूटा हुआ था, पूरा बैक साइड का ये पूरा सेटअप नया डाल दिए, इसको भी नया डाल दिए हम, एक नंबर बना दिए। पूरा गार्ड डाल दिए स्टील का नया, यहाँ का डाल दिए ग्लास, ग्रिप कवर ब्लैक कलर का, सीट कवर नया डाल दिए। पूरा गाड़ी बन गई एकदम नया शोरूम कंडीशन में। तो ऐसे ही पुराने गाड़ी को अगर नया बनवाना होगा, मॉन्स्टर मशीन कोरबा आना, पुराना गाड़ी को फेंको मत, हमारे पास लेके आओ। गाड़ी का लाना है आरसी बुक का फोटोकॉपी, आधार कार्ड का फोटोकॉपी ले आना, सबूत रहना चाहिए आपका गाड़ी है, किसी और का नहीं। ट्यूसडे मंगलवार एक दिन शॉप बस नहीं खुलती क्योंकि कोरबा का मार्केट ऑफ रहता है। बाकी किसी दिन भी आओ, मैं काम करवाऊँगा बेस्ट, आधा एडवांस लेते आना, बेस्ट काम करके दे दूँगा आपको। लोकेशन हम बताते हैं, मॉन्स्टर मशीन का लोकेशन रहेगा कोरबा छत्तीसगढ़। कोरबा में आपको आना है ट्रांसपोर्ट नगर का पाम मॉल, जो सबसे ज़्यादा फेमस है। किसी से भी पूछ लेना भाई पाम मॉल कहाँ है, आपको बता देगा ट्रांसपोर्ट नगर में है। पाम मॉल के आप सीधे चले आना। जैसे आप सीधे आओगे, कहीं आपको रुकना नहीं है बिल्कुल भी, सीधा आपको चौक मिलेगा रेलवे फाटक वाला, जिसमें लगा होगा ट्रैफिक लाइट, जो है टीपी नगर का चौक। देखना आप ट्रैफिक लाइट लगा है, बस राइट साइड पे देखना रेलवे फाटक है, रेलवे फाटक साइड मुड़ना, आप क्रॉस करो रेलवे फाटक को, फिर अभी कहीं नहीं मुड़ना है, सिर्फ सीधा जाओ। सामने गुरु घासीदास चौक है, राइट साइड पे आपको मिलेगा मॉन्स्टर मशीन बेस्ट शॉप, आ सकते हैं आप।